जय श्री राम दोस्तों, आज हमारो भाई आयो राजेश जो आगूचू है इको यो फोन है ओप्पो है चौपन बिल्कुल दो टुकड़ा हो गया। बिल्कुल दो टुकड़ा हो गया, मतलब अलग अलग आदमी लायो। और ये क्यों पाया कि तारे जो भैया लागे जो ले ले और ये फोन ने तैयार कर। तो मैंने क्यों पाया तार बिल्कुल 750 रुपये लागी और फोन एकदम कंप्लीट हो जाए। 750 रुपये ओप्पो A54 को कॉम्बो 6 महीना गारंटी सही। और यूँ एक बार पूछो भाई कि क्या काम यो काम एक नंबर यो और 750 रुपये में फोन की जिंदगी बना दी है। अपन बिल यानी कि नई कंडीशन में कर दियो। और आगे भी अगर कहीं भी काम पड़े तो एक बार सेवा को मौको दो। जगदम्बा मोबाइल महेश चौराहा आगूचा।